जना कराची के ये मनाजर आप अपनी टन स्क्रीन पर देख सकते हैं कायद के एन सामने ये ग्राउंड के जहाँ पर इस वक्त पाकिस्तान का सब्ज हिलाली परचम लहरा रहा है और इमरान खान की कॉल के मुताबिक ये कारकुनान यहां से हकीकी आज़ादी की जिद शुरू कर रहे हैं और ये नारा बुलंद कर रहे हैं कि गैर मुल्की साजिश बैरूनी मुदाखलत को किसी सूरत कबूल नहीं किया जाएगा और फ्रेश मैंडेट का तकाजा कर रहे हैं उस हुकूमत से जिसने अभी छह दिन पहले चार्ज संभाला और साथ ही साथ उसे ये बता रहे हैं कि आपका आना हमें किसी सूरत कबूल नहीं हमें मंजूर नहीं हम इस इम्पोर्टेड सेटअप को नहीं मानते ये मनाजिर आप अपनी टेलीविजन स्क्रीन पर देख सकते हैं दूर दूर तक कराची के शहरी देखे जा सकते हैं आवाम का जमन गफीर यहाँ पर मौजूद है अपने कप्तान की कॉल पर ये यह शहरी यहाँ पहुंचे हैं और आज इंतजाम भी मजीद बेहतर किए गए हैं इस जलसे के लिए लाइट्स का भरपूर अहतमाम किया गया है ताकि वो लोग जो जलसे में आवाम को तलाश करते हैं उनकी गिनती में इंटरेस्टेड रहते हैं उन्हें भी वाजह तौर पर ये लोग नजर आएँ ये शहरी बताएँ कि हम इस बाग़ना के अख्ताम तक बल्कि उससे बाहर तक भी मौजूद थे और अपने कप्तान को सुन रहे थे जबकि ये स्टेज के मनाजर है जहाँ देखा जा सकता है कि दो लेयर्स में स्टेज को तरतीब दिया गया है बड़ा ही खूबसूरत मंजर है बड़ा ही खूबसूरत स्टेज सजाया गया है जहाँ एक स्टेज वी आई पी है जबकि दूसरा वी आई पी स्टेज है यहाँ पर मरकजी कायदे मौजूद होंगे हमको सुना मिलानी होगी नई कहानी बनाने होगी हम घर से निकले हैं जवान है जोश भरा और खून रवा हमसे इसीलिए रिहर्सल जो है ना प्रैक्टिस प्रैक्टिस बहुत जरूरी है ये लीजिए तो जनाब यहाँ पर इस वक्त साउंड सिस्टम और माइक तमाम तो चीज़ें चेक की जा रही हैं ज़ाहिर तैयारियाँ तो मुकम्मल हैं लेकिन इस वक्त आवाम को पार्टी तराने सुनाकर उनका लहू गरमाया जा रहा है ये देख सकते हैं आप इफ्तार भी आ, उबैद यहाँ पर की गई है खातन बच्चों के साथ आई हैं और कराची की जो एक ख़ास लोगों को यहाँ पर खौफ है वो ये है कि यहाँ पे लोग अपने मोबाइल फ़ोन रात में बाहर नहीं निकालते हैं स्नैचिंग का खतरा होता है लेकिन तहरीक इंसाफ के जलसों में ख़ास तौर पर मोबाइल टच जो है वो जलाई जाती है तो हो सकता है आज भी हम दें ये मंतर देंगे चलें बहरहाल ये मनाजिर यू ही आते रहेंगे और जैसे जैसे जलसे में जलसा में कोई एक्टिविटी होगी हम अपने नाजरन को बाखबर रखेंगे आगा रखेंगे फिलहाल इतना ही देखते रहिए